Namaskar. A warm welcome to all of you on our YouTube channel CA Sansar. Myself CA Vivek Khurana, and today we will discuss on a very important topic, audit of agriculture advances. So before going to start, my request to all of you, please subscribe to our YouTube channel CA Sansar and also press the bell icon so that whenever we upload new video, you will get it notified. So audit of agriculture advances, this we will discuss into two part. Today we will discuss about the first part. In our next video, we will discuss about the second part. And in our previous video, we have discussed about the IREC norms, income recognition, assets classification. And before that video, we have discussed about the audit of advances. एंड उससे पहले हमने डिस्कस किया था ऑडिट प्लानिंग एंड द ऑडिट प्रोग्राम. अगर आपने मिस कर दिए, यू कैन वॉच इट फ्रॉम द सीए संसार यूट्यूब चैनल. आल्सो वी विल गिव द लिंक इनटू द आई बटन, आप वहां से भी चेक कर सकते हो. एंड बिफोर दैट, वन डिस्क्लेमर इज देयर, ऑल दीज आर माई पर्सनल व्यूज एंड कांट बी कंसीडर्ड द व्यूज ऑफ द आईसीआई सीए संसार एंड एनी अदर पर्सन आर द एनी अदर अथॉरिटी. एंड ऑल्सो don't treat like a professional or the legal opinion or the professional or the legal advice. And also purpose of this video is to spread knowledge, information and the awareness, and shall not be treated like the solicitation in any manner or for any other purpose whatsoever. And please also refer ICAI guidance note, RBI relevant master circular, master direction, notification, circular, and also the bank's policy. So in our previous video, we have discussed about the classification of advances that can be sector wise, security wise, fund wise, financial norms wise. And in sector wise, we have seen the priority sector and the non-priority sector. The priority sector, which we have already discussed, priority sector is basically the weaker section, which are not getting timely and adequate credit. And RBI had directed to the banks that some portion of total advances should be for the priority sector lending. So priority sector mein kya kaun ho sakte hain? Agriculture, MSME, export credit, education, housing, social infrastructure, renewable energy. So purpose of this priority sector lending to provide the adequate cash flow to these sector which otherwise are not available because interest rate are somewhere at the lower than the other advances. So banks are not profitable deep for this priority sector lending. So it's for the RBI who have said to provide some portion to the priority sector lending. And this is the circular regarding the RBI master direction regarding the priority sector lending dated 4th September 2020, which are updated on October 26, 2021. So we will also provide the link into the comment box or the description box. You can download it. And then what's the classification of agriculture advances? Means agriculture advances which need by the farmers, kis purpose ke liye unko chahiye. One is basically for the crop loan. Crop loan are either the short-term crop loan or the long-term crop loan, and which are repayable. Once the crop season is over, to the repayment after the they will repay it after the crop season is over. And then medium-term loan. Medium-term loan is basically for the deeping of wells, sinking of new wells, installation of pump set, purchase of agriculture machinery, and these are repayable between 3 to 5 years. Then long-term loans. Long-term loans are sinking of new wells, construction of tube wells, purchase of tractor, other costly machinery, even purchase of land, and which are repayable from 5 to 15 years, and in some cases it can be in 20 years. And then classification of agriculture advances. Remember one thing, all loans to the farmers are not the agriculture loans or the agriculture advances. So in RBI circular, they have clearly mentioned about the agriculture advances, and they have classified into the three types: farm credit and for the purpose of agriculture infrastructure, ancillary services. And before that, we should understand the meaning of farmers and the classification of farmers. So farmers, owners,
tenant are the sharecropper. Owner, tenant are the sharecropper of cultivating agriculture land. So he can be the farmer, he or she can be the farmer, या तो ओनर होगा या टेनेंट या शेयर क्रोपर ऑफ द एग्रीकल्चर लैंड. तो इसको भी फिर आगे दे बाइफर्केटिंग इनटू द मार्जिनल फार्मर, स्मॉल फार्मर, मीडियम फार्मर एंड द लार्ज फार्मर्स. तो मार्जिनल फार्मर वो हैव अप टू वन हेक्टेयर. वन हेक्टेयर या तो ओनर है, टेनेंट है या शेयर क्रोपर है, मीन्स अप टू 2.5 एकर. एंड स्मॉल फार्मर मोर देन वन हेक्टेयर अप टू 2 हेक्टेयर, मोर देन 2.5 टू 5 एकर. Then medium farmer more than 2 hectare up to 5 hectare, more than 5 acre up to 2.5 hectare, acres. Then large farmer more than 5 hectare means more than 12.5 acre, that's into the large farmers. Why we are bifurcating it? Because some schemes, RBI schemes are there which are only for the marginal and the small farmers, that we will discuss. And then state level bankers committee, SLBC, we all aware about that. But yes, SLBC. So, jitne bhi agriculture finance are supervised and monitored by the SLBC. And SLBC, jo bhi decisions hai, that are implemented by the branches in that states. So, every state have their own SLBC and they give the guidelines regarding the how to develop the agriculture finance. So, for example, if Haryana, so Haryana have their own SLBC. So, jitni bhi guidelines hai Haryana SLBC, these are implemented by the all branches into the Haryana. Either it's for the state bank or for the PNB or the PSP, koi bhi bank ki branch jo Haryana mein hai, they have to implement the decision of the Haryana SLBC. So, SLBC is for respective state, they decide the crop season. क्रॉप सीजन क्या है फॉर डिफरेंट क्रॉप्स एंड हार्वेस्टिंग टाइम क्या है उसके ऊपर अभी हम डिस्कस करेंगे फॉर दैट डिफरेंट स्टेट. तो हो सकता है एक स्टेट का क्रॉप पीरियड आर द डिफरेंट आर द हार्वेस्टिंग टाइम आर द डिफरेंट एंड द अनदर स्टेट हैव द डिफरेंट हार्वेस्टिंग टाइम आर द डिफरेंट क्रॉप सीजन. एंड इन द SLBC में कौन होगा? बैंकर्स प्लस ऑल्सो द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स. एंड एज ए ऑडिटर we have to see the guidelines. हमने SLBC की guidelines check करनी है. किस SLBC? जिस state की branches का हम audit कर रहे हैं. For example, अगर हमें पंजाब की कोई branch मिलती है तो we have to see the guidelines of the SLBC of the Punjab SLBC. उसको आप RBI की website से check कर सकते हो, SLBC की website से check कर सकते हो, or you can ask from the bank itself. And then concept of agriculture land, agriculture credit. I told you all the credit to the farmers are not for the purpose of the agriculture. Sare jitne bhi aap loans ya advance farmers ko de rahe ho, all are not the agriculture. So RBI has this also mentioned into the RBI circular. Aap usko ICA guidance note se bhi check kar sakte ho. So firm credit to the individual farmers, firm credit to the corporate farmers, agriculture infrastructure is purpose ke liye, ancillary services ke liye, small and marginal farmers ke liye, lending by bank to NBFC and MFIs for own lending in agriculture. तो इसमें भी आगे उन्होंने classify कर रखा है for firm credit to the individual farmers. Individual farmers को कौन-कौन सा credit provide करेंगे? First is individual farmers कौन से हैं? Loan to individual farmers. Individual farmers also include the self-help groups, जिसको हम SHGs कहते हैं, या joint liability groups and the proprietary firm of the farmers. Directly engaged into the agriculture and the allied services. Allied services mein kya hai? Dairy, fishery, animal husbandry, poultry, bookkeeping and sericulture. To is purpose ke liye bhi koi credit hai, that also include into the agriculture credit. To isme kaun kaun se ho sakte hain? Further clarify, ya to crop loan. Crop loan, either traditional, non-traditional, plantation, horticulture, allied services. तो उसमें क्रॉप्स हैं, कौन कौन की क्रॉप्स हो सकती है? फूड क्रॉप्स, कैश क्रॉप, प्लांटेशन क्रॉप, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स, जेड क्रॉप्स. तो ये डिटेल आपके सामने है. एंड देन मीडियम एंड द टर्म लोन फॉर एग्रीकल्चर एंड एलाइड सर्विसेज, लोन टू प्री एंड पोस्ट हार्वेस्टिंग एक्टिविटीज, लोन्स टू डिस्ट्रेस फार्मर्स, लोन अंडर किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट.
हर ब्रांच में आपको किसान क्रेडिट कार्ड्स डिटेल मिलेगी, तो इसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल डिस्कशन करेंगे। देन लोन टू स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स, आई टोल्ड यू डिफरेंट स्कीम्स फॉर द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स आर देयर, तो लोन टू स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर फॉर परचेज ऑफ लैंड फॉर एग्रीकल्चर पर्पस, एंड देन लोन अगेंस्ट प्लेज हाइपोथेकेशन ऑफ द एग्रीकल्चर प्रोड्यूस या फिर वेयर हाउस रिसीव्स अप टू 12 मंथ्स एंड सब्जेक्ट टू लिमिट ऑफ 50 लाख, देन लोन्स टू फार्मर फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ स्टैंड लोन सोलर एग्रीकल्चर पंप्स, तो उसमें भी आगे बाइफरकेट कर रखा है, दिस इज फॉर द इंडिविजुअल फार्मर्स। देन कॉर्पोरेट फार्मर्स, तो कॉर्पोरेट फार्मर्स कौन से हैं, फार्म्स प्रोड्यूसर एंड फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, कंपनीज ऑफ इंडिविजुअल फार्मर्स, पार्टनरशिप फर्म्स एंड कोऑपरेटिव ऑफ पार्टनर्स डायरेक्टली एंगेज इन एग्रीकल्चर एंड एलाइड सर्विसेज, जिसमें वही सेम है डेयरी, फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री, पोल्ट्री, बी कीपिंग एंड सेरिकल्चर, और उसमें भी अप टू एग्रीगेट लिमिट ऑफ ₹2 करोड़ पर बोरोवर फॉर दीज एक्टिविटीज। उसमें कौन सी, वही क्रॉप लोन, क्रॉप लोन है, देन मीडियम एंड लॉन्ग टर्म लोन्स है, लोन फॉर प्री एंड पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटीज है, लोन फॉर प्लेज हाइपोथेकेशन, उसमें आपको 75 लाख, पीछे 50 लाख था अलग अलग, दीज आर द फॉर द लोन्स टू द कॉर्पोरेट फार्मर्स। देन एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर, आप एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, उसमें 100 करोड़ पर बोरोवर, तो उसमें क्या है, फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ स्टोरेज फैसिलिटी, सोइल्स कन्वर्सेशन, प्लांट टिश्यू कल्चर एंड एग्री बायोटेक्नोलॉजी, लोन्स फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ ऑयल एक्सट्रैक्शन, तो ये है आपके एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। देन एंसिलरी सर्विसेज के लिए, एंसिलरी सर्विसेज में क्या है, लोन अप टू 5 करोड़ टू द कोऑपरेटिव सोसाइटी ऑफ फार्मर्स फॉर परचेज ऑफ प्रोड्यूस ऑफ मेंबर्स, लोन्स फॉर सेटिंग ऑफ एग्री क्लिनिक्स एंड एग्री बिजनेस सेंटर्स, लोन फॉर फूड और एग्रो प्रोसेसिंग, उसमें एक लिमिट है, लोन टू कस्टम सर्विस यूनिट्स, देन बैंक लेड टू द जो एक PACS है या LAMPS है, देन लोन सेंक्शन बाई बैंक टू द MFIs, तो दीज ऑल आर फॉर द एंसिलरी सर्विसेज। फिर जो वी हैव डिस्कस अबाउट द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स के लिए, कौन है स्मॉल फार्मर्स, मार्जिनल फार्मर्स कौन से हैं, उनको क्या क्या लोन्स प्रोवाइड करेंगे, दीज ऑल डिटेल बेसिकली, देन लेंडिंग बाई बैंक टू NBFC एंड MFI फॉर ऑनलाइन एग्रीकल्चर, तो दिस इज बेसिकली फॉर द एग्रीकल्चर क्रेडिट, जो हमने चेक करना है वेदर दिस इज एग्रीकल्चर आर नॉट, दैट यू कैन चेक इट आउट फर्स्ट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको चेक करना है कि एग्रीकल्चर क्रेडिट है या नहीं है। देन वी हैव टू चेक द ऑडिटिंग, विच आर द इंपॉर्टेंट पार्ट, ऑडिटिंग ऑफ द एग्रीकल्चर एडवांसेस, उसमें क्या पॉइंट देखने हैं, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन अवर प्रीवियस वीडियो, ऑडिट ऑफ एडवांसेस, वो दैट्स ऑल द सेम्स, अगर आप एडवांसेस का ऑडिट कर रहे हो तो आपको सेम थिंग यू हैव टू चेक रिगार्डिंग द एग्रीकल्चर एडवांसेस। तो वेयर वी हैव डिस्कस, वी कैन डिवाइड इनटू द टू पार्ट्स, एक तो द एडवांसेस सैंक्शन ड्यूरिंग द ईयर, जो न्यू सैंक्शन है, सेकेंड आर एडवांसेस सैंक्शन प्रायर टू द करंट ईयर, जो करंट ईयर से पहले के एडवांसेस है, ओल्ड एडवांसेस जिसको हम कहते हैं, उसमें क्या क्या सैंक्शन करना है। तो वी हैव डिस्कस अबाउट द कि आपने सेंक्शन में क्या चेक करना है, एंड देन आपके क्रेडिट अप्रेजल में क्या चेक करना है, देन डिसबर्समेंट में क्या चेक करना है, एंड डॉक्यूमेंटेशन, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन, एंड देन रिव्यू, मॉनिटरिंग एंड द सुपरविजन। तो लाइक प्री सेंक्शन में आपको लोन एप्लीकेशन चेक करना है, रिमेंबर दैट थिंग, जो न्यू चेंजेस आर देयर नाउ, बैंक्स हैव टू मेंशन कि जो पहले आपके फॉर्म्स के अंदर कोई आपके जो कॉलम्स है अनफिल्ड है, नाउ यू हैव टू फिल ऑल द कॉलम्स कि वो फिल्ड है या नहीं है, उसमें आपका इंस्टॉलमेंट डेट्स मेंशन है या नहीं है, SMA अकाउंट कब है या फिर NPA अकाउंट कब है, दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, दैट यू हैव टू सी, क्योंकि कई केसेस में एग्रीकल्चर के केसेस में फार्मर्स आर नॉट अवेयर कि क्या इंटरेस्ट है, क्या प्रिंसिपल अमाउंट है, व्हाट्स द रीशेड्यूल पीरियड, तो RBI सेड यू हैव टू मेंशन दैट, देन इन क्रेडिट अप्रेजल, देन डॉक्यूमेंटेशन कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रखने हैं, एक्सटर्नल रिपोर्ट, एंड देन डिसबर्समेंट जो करनी है, डिसबर्समेंट के टाइम आपको देखना है कि एंड यूज
जिस पर्पस के लिए आपने एग्रीकल्चर एडवांस लिया है उसी पर्पस के लिए यूज हो रहा है या नहीं हो रहा है, एंड इसके अंदर ही आपको ड्यू डिलिजेंस क्या क्या देखने हैं, प्री इंस्पेक्शन रिपोर्ट कि किसी ने अगर आपको फॉर्म साइन किया है तो वेदर द ऑफिसर वेंट कि वहां पे गया है या नहीं गया, कि दिस लैंड फॉर आप जिसके ऊपर अगर आप क्रॉप लोन ले रहे हो या फिर सम अदर पर्पस के लिए लोन ले रहे हो, वेदर हु इज द ओनर, कौन ओनर्स हैं, वेदर यू हैव आस्क्ड फॉर द लॉयर्स रिपोर्ट, कोई सच रिपोर्ट मांगी है या नहीं मांगी, या फिर कोई क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट ऑफ द क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी, फिर उसमें कुछ आपको डिटेल रिक्वायर्ड है, खसरा या खतौनी वगैरह डिटेल्स है, दैट यू कैन आस्क। तो यू कैन चेक ऑन टेस्ट बेसिस जो ये एडवांसेस हैं, आपको चेक करना है कि जो आपके ड्यूरिंग द ईयर है प्री सेंक्शन एंड पोस्ट सेंक्शन एंड इवन इन डिसबर्समेंट, डिसबर्समेंट में आप क्या चेक करोगे, अमाउंट ट्रांसफर टू बोरोअर टू देयर अकाउंट एज पर एज बैंक्स गाइडलाइंस, एंड देन कुछ अकाउंट्स को आप चेक कर सकते हो, इवन आप इसमें KYC या PMLA वगैरह ऑल दिस थिंग दैट वी हैव डिस्कस्ड दैट यू कैन चेक, एंड इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है आपकी एग्रीकल्चर ऑफिसर उसकी रिपोर्ट है, एंड देन इन सेकेंड पार्ट ओल्ड एडवांसेस, दिस वन पार्ट फॉर द न्यू एडवांसेस। ओल्ड एडवांसेस में आपको देखना है एसेट्स की क्लासिफिकेशन कैसे करी हुई है, एंड देन उस अकाउंट में ऑपरेशन कि जो आपको टाइम पीरियड है उस पीरियड में आपको जैसे जो आपको रीपेमेंट करनी है आफ्टर द क्रॉप सेशन इज ओवर आपको रीपेमेंट करनी है, वेदर ऑपरेशंस आर देयर आर नोट, या फिर KCC है आपके किसान क्रेडिट कार्ड है उसमें कैसे रीपेमेंट्स आ रही हैं, वेदर सम ट्रांजेक्शंस आर देयर, क्योंकि उसमें है कि विद इन 1 ईयर पेमेंट आ जानी चाहिए, तो दैट यू हैव टू सी। देन IREC नॉर्म्स, IREC नॉर्म्स से वेदर NPA कब करना है, एंड देन रिव्यू मॉनिटरिंग एंड सुपरविजन, दीज ऑल यू हैव टू ऑडिट। तो इसके ऊपर अगेन आई एम सेइंग आप एक बार पिछला वीडियो जो ऑडिट ऑफ एडवांसेस है उसमें आप चेक कर लीजिए, उसमें आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। एंड देन सम अदर की पॉइंट्स, कुछ और की पॉइंट्स हैं दैट लेट्स डिस्कस। देन फर्स्ट थिंग इज देयर, आपको चेक करना है कि कहीं कोई नॉन एग्रीकल्चर एडवांसेस है, कुछ नॉन एग्रीकल्चर एडवांसेस है, उसको एग्रीकल्चर एडवांसेस में तो शो नहीं करना, टू जस्ट टू शो दैट कि हाँ हमारी जो एक परसेंटेज है प्रोप्राइटरी सेक्टर लैंडिंग वो हमारी कंप्लीट हुई है, तो आपको देखना है वेदर दिस इज फॉर द एग्रीकल्चर पर्पस आर नॉट। देन सेंक्शन अमाउंट है जो एग्रीकल्चर एडवांसेस के लिए, जो उसका स्केल ऑफ फाइनेंस एप्लीकेबल, दीज आर बेसिकली फॉर द लैंड अंडर कल्टिवेशन, उसके जो क्रॉप कल्टिवेशन हो रहे हैं फर्दर वो आपको चेक करने हैं जो स्केल ऑफ फाइनेंस है। देन appropriate security, वैसे तो सिक्योरिटी उसकी क्रॉप ही होती है या कोई collateral security है, that you have to see। Then crop loan में जो हमारी normal security है उसके ऊपर भी bank officer has to check pre-visit, post-visit जो crops है उसके ऊपर आपको check करना है। And then disbursement, disbursement can be different phases when required by the farmers, उसके ऊपर आपको check करना है। Then sometime what happens, जो फार्मर्स हैं अपनी पॉकेट से एक्सपेंसेस खर्च कर देते हैं या किसी और इंश्योर से लैंड कर देते हैं, देन दे आस्क फॉर द रिइंबर्समेंट, दैट यू हैव टू सी उसके ऊपर प्रॉपर आपके डॉक्यूमेंट्स हैं या नहीं हो, तो आपको पूरे डॉक्यूमेंटेशन चेक करने हैं वेदर द बैंक्स हैव आर नॉट, आपको उसका ऑडिट करना है। एंड देन सिक्योरिटी, जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करी है फॉर एग्रीकल्चर एडवांसेस, बेसिकली आई टोल्ड यू इट्स द क्रॉप, जो आपकी क्रॉप है वो आपकी प्राइमरी सिक्योरिटी है, एंड द एग्रीकल्चर मशीनरी एग्रीकल्चर लैंड दैट्स आर द कोलैटरल सिक्योरिटी। तो जो आपकी क्रॉप है वेदर इट्स द हाइपोथिकेशन, उसकी जो स्टैंडिंग क्रॉप्स है या फिर समटाइम एग्रीकल्चर मशीनरी है दैट्स द हाइपोथिकेटेड, एंड द एग्रीकल्चर लैंड उसके ऊपर मॉर्टगेज चार्ज है या नहीं है, आल्सो इन द लैंड रेवेन्यू रिकॉर्ड्स एंड सम डॉक्यूमेंट्स आपको इंश्योर करने वेदर इट्स विद द बैंक्स आर नोट, आप उसको चेक कर सकते हैं। कॉपी ऑफ द लैंड रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट विद बैंक चार्जेस रिकॉर्डेड, लैंड टैक्स असेसमेंट एंड पेमेंट रिसिप्ट, कॉपी ऑफ रिकॉर्ड विद द सब रजिस्ट्रार, ओरिजिनल कॉपी ऑफ टाइटल डीड्स, सर्च ऑफ टाइटल डीड, लीगल ओपिनियन फ्रॉम द एडवोकेट्स, फ्रॉम द बैंक्स अप्रूवल पैनल, बैंक्स के अपने पैनल्स पे होते हैं एडवोकेट्स एंड द वैल्यूअर्स, तो आपको चेक करना है वेदर दिस इज फ्रॉम द बैंक्स पैनल आर नॉट, इवन दिस इज फॉर द वैल्यूएशन, तो वैल्यूएशन आप लैंड की वो भी मंगवा सकते हो अगर है तो उसकी भी आपको बस डिटेल होनी चाहिए, तो दीज डिटेल शुड बी देयर। एंड ऑल्सो जो एग्रीकल्चर एडवांसेज हैं, एग्रीकल्चर एडवांसेज आपको जो रीपेमेंट करनी है, this can be after the sale proceeds,
तो आपको चेक करना है, यू मस्ट अवेयर कि क्या क्रॉप सेशन है एज ए ऑडिटर, व्हाट्स द रियलाइजेशन पीरियड, कब सेल हो रही है और कब तक वो रीपेमेंट कर देगा। एंड देन लोन्स अगेंस्ट, जो हम फार्मर्स कुछ लोन देते हैं, एनएससी, किसान विकास पत्र, आर द फिक्स डिपॉजिट ऑफ बैंक्स एंड विच आर यूज फॉर द एग्रीकल्चर पर्पज। अगर उसने एग्रीकल्चर पर्पज के लिए लिया है तो इट शुड बी क्लासिफाइड इन टू द एग्रीकल्चर एडवांसेस एंड नॉट इन टू द नॉन एग्रीकल्चर एडवांसेस। तो इवन आपको चेक करने है नॉन एग्रीकल्चर एडवांसेस नॉट टू बी क्लासिफाइड एज द एग्रीकल्चर एडवांसेस। सो दीज आर सम इम्पोर्टेंट पॉइंट, फर्स्ट यू हैव टू सी दीज आर द रिगार्डिंग द सेंक्शन, डिसबर्समेंट, डॉक्यूमेंटेशन एंड फॉर द एग्रीकल्चर एडवांसेस की वेदर दिस इज फॉर द एग्रीकल्चर पर्पस आर नॉट। देन वी विल सी द आईरेक नॉर्म्स, इनकम रिकॉग्निशन एसेट क्लासिफिकेशन नॉर्म्स फॉर द एग्रीकल्चर फाइनेंस। तो उसमें बिफोर दैट यू मस्ट अवेयर अबाउट द प्रोसेस, जो एग्रीकल्चर प्रोसेस है कि आपको कब प्लॉगिंग करनी है, कब सोइंग है, कब उसका एडिंग मैनुअर्स है, इरिगेशन, हार्वेस्टिंग टाइम या स्टोरेज या सेल्स। तो दीज आर द प्रोसेस एंड दिस कैन बी डिफरेंट फ्रॉम वन स्टेट टू द अनदर स्टेट। इट्स नॉट लाइक दैट कि वेट टाइम, सोइंग टाइम एक स्टेट में सेम है, दूसरे में भी सेम है, ऑल नो, इट कैन बी डिफरेंट एंड इवन हार्वेस्टिंग टाइम कैन बी डिफरेंट फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट। तो दैट यू शुड सी फ्रॉम द SLBC गाइडलाइंस। एंड एग्रीकल्चर लैंड जो मैं आपको बता रहा था, एग्रीकल्चर लोन लिंक विद द नेचर ऑफ क्रॉप, क्या नेचर है, ड्यूरेशन ऑफ क्रॉप, क्रॉप सीजन। तो जो क्रॉप सीजन है तो डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स है इन टू द डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स एंड दैट्स मेंशन इन टू द SLBC गाइडलाइंस। तो ऐसे ऑडिटर वी हैव टू चेक वेदर ऑल दीज हैज मेंशन इन टू द CBS। कहीं ऐसा तो नहीं है CBS में ऑल स्टेट्स के लिए एक ही मेंशन कर रखा है, आप टू चेक फॉर दैट विच ब्रांचेज आपकी। अगर महाराष्ट्र में है तो महाराष्ट्र की SLBC गाइडलाइन फिडेड इन टू CBS, हरियाणा में है तो हरियाणा की SLBC गाइडलाइंस है आर नॉट, बिकॉज इसी के बेसिस पे आपका NPA चेक होगा और उसमें चेंजेस हो सकते हैं अगर आपने उसे करेक्टली मेंशन नहीं किया तो। देन लॉन्ग ड्यूरेशन एंड द शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप। लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप्स जो है ये ऑलरेडी मेंशन इन टू द RBI सर्कुलर, क्रॉप्स विद द सेशन लॉन्गर देन 1 ईयर, कि अगर कोई क्रॉप है उसका पूरा सीजन है, जो पूरा सीजन है लॉन्गर देन 1 ईयर, मीन्स सोइंग या फिर उसी कल्टिवेशन, हार्वेस्टिंग, जो पूरा है मोर देन 1 ईयर, एंड शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप विच आर नॉट लॉन्गर लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप, तो लेस देन 1 ईयर। सो क्रॉपिंग पैटर्न, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, दिस ऑल्सो डिसाइडेड बाई द SLBC। तो आपको क्रॉपिंग पैटर्न भी चेक करना है, वेदर इट्स द सिंगल आर द मोनोक्रॉपिंग पैटर्न, मीन्स जो आपकी लैंड है उसके ऊपर कितने टाइम सिंगल एक ही फसल हो रही है या एक से ज्यादा क्रॉपिंग हो रही है, उसको मल्टी या डबल क्रॉपिंग पैटर्न कहते हैं। देन द पीरियड अप टू हार्वेस्टिंग ऑफ द क्रॉप्स, रेस्ट इंक्लूड पीरियड रिक्वायर्ड फॉर द सेल ऑफ क्रॉप्स। आई टोल्ड यू जो हार्वेस्टिंग का टाइम है दिस इज डिसाइड बाई द SLBC कि आपको जो एग्रीकल्चर लोन प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसमें क्या टाइम पीरियड प्रोवाइड कर रहे हैं कि आप इसको प्रोवाइड कर सकते हो आफ्टर द क्रॉप सीजन। तो क्रॉप सीजन में उन्होंने हार्वेस्टिंग प्लस सेल्स ऑफ क्रॉप्स को भी इंक्लूड कर दिया कि आप जब आप सेल कर दोगे तभी तो आप पेमेंट करोगे कि आपने एग्रीकल्चर लोन लिया, आप उसमें सोइंग कर दी, हार्वेस्टिंग कर दी एंड आफ्टर सेल देन यू कैन रीपे विद अमाउंट। एंड दिस पीरियड दिस कैन बी डिफरेंट, अगेन आई एम सेइंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन सेइंग, डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप हैव डिफरेंट डिफरेंट सीजन, सोइंग टाइम अलग हो सकता है, हार्वेस्टिंग टाइम अलग हो सकता है। यू हैव टू चेक द SLBC गाइडलाइंस, SLBC डिसाइड कि आपका क्या क्रॉप सीजन है। तो इट्स ऑल्सो एज ए ऑडिटर वी हैव टू चेक करेक्टली मैप्ड इन टू द CBS एंड अगर करेक्टली मैप नहीं है तो NPA के ऊपर इश्यूज आएंगे। देन नेचर ऑफ क्रॉप, जो अभी हमने डिस्कस किया था, शॉर्ट टर्म क्रॉप, लॉन्ग टर्म क्रॉप, विच हैव द क्रॉप सीजन मोर देन 1 ईयर इट्स द लॉन्ग टर्म क्रॉप एंड शॉर्ट टर्म क्रॉप लेस देन, मतलब नॉट द लॉन्ग टर्म क्रॉप मीन्स अप टू 1 ईयर। तो बेसिकली लॉन्ग टर्म क्रॉप कौन सी है, शुगर या बनाना, एंड शॉर्ट टर्म क्रॉप में इन इंडिया जो हमारे यहाँ जो है खरीफ और द रबी सीजन, जिसको हम मानसून क्रॉप कहते हैं या द विंटर क्रॉप कहते हैं। तो अगेन आई एम सेइंग दिस खरीफ एंड द रबी डिफरेंट स्टेट वाइज इट कैन बी,
लाइक मानसून, हो सकता है केरला में जल्दी आ जाए या महाराष्ट्र में जल्दी आ जाए, हरियाणा में लेट आए, तो टाइम लगेगा सोइंग का टाइम, क्योंकि मानसून आपकी क्रॉप्स है तो मानसून के बाद ही दे सोइंग विल बी देयर। तो इट्स डिपेंड, तो आपके डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट डिफरेंट टाइम हो सकता है, दैट यू हैव टू चेक। एक कोई सिंपल प्रोसेस नहीं है कि आपका दिस पीरियड में आपकी सोइंग होनी है या दिस पीरियड में आपकी हार्वेस्टिंग होनी है। यस वी कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस पीरियड। तो खरीफ जो है, खरीफ का टाइम कौन सा है? मई जून जुलाई, एंड हार्वेस्टिंग टाइम कैन बी अगस्त सितंबर अक्टूबर। एंड एग्जाम्पल्स कौन से हैं खरीफ में? राइस, बाजरा, मेज, कॉटन, अरहर, दीज आर द खरीफ क्रॉप्स। एंड इन केस ऑफ रबी, रबी में कौन सा टाइम है आपका? सितंबर, अक्टूबर, नवंबर सोइंग टाइम, एंड हार्वेस्टिंग टाइम फेब, मार्च एंड अप्रैल। एंड इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल हैं उसके रबी क्रॉप्स के? व्हीट, मस्टर्ड, पीस, ओट्स। एंड इन केस ऑफ लॉन्ग क्रॉप्स, जो मोर देन 1 ईयर उनका क्रॉप सीजन पीरियड है, तो उसमें शुगर केन, गन्ना जिसको कहते हैं, जून जुलाई इनका सोइंग टाइम है, एंड हार्वेस्टिंग टाइम नेक्स्ट नवंबर टू फेब, नेक्स्ट ईयर मतलब जून जुलाई के बाद नेक्स्ट नवंबर एंड फेब। एंड बनाना जुलाई सोइंग टाइम है, हार्वेस्टिंग टाइम नेक्स्ट सितंबर। एंड एक्सेप्ट शुगर केन एंड बनाना, ऑल अदर क्रॉप्स वुड बी रिकॉर्ड एज द शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप्स एंड वेरी स्टेट टू स्टेट। अगेन आई एम सेइंग क्रॉप लाइक पेडी, व्हीट मे बी ए सिंगल क्रॉप आर द मल्टीपल क्रॉप डिपेंडिंग ऑन द स्टेट ऑफ कल्टिवेशन आर द मैनर ऑफ कल्टिवेशन। हो सकता है राजस्थान में कुछ और हो, हरियाणा में कुछ और हो, सिंगल क्रॉप उसमें है पैटर्न है या डबल क्रॉप पैटर्न है, दैट यू हैव टू सी। यू कैन आस्क फ्रॉम द बैंक्स, SHBC में क्या है, जब लोन प्रोवाइड करेंगे ऑल डिटेल्स दे हैव टू मेंशन। दिस इज एन जस्ट ब्रीफ अबाउट द खरीफ एंड द रबी। देन अगेन वी कैन सी खरीफ, खरीफ में आपके जो राइस है, बाजरा है, मेज है, कॉटन है, उसका सोइंग पीरियड आपका डिफरेंट है। इट कैन बी, इसको क्यों हमने मई जून जुलाई अगस्त रखा है? बिकॉज हरियाणा में कुछ और हो सकता है, पंजाब में कुछ और हो सकता है, महाराष्ट्र में कुछ और हो सकता है, MP में कुछ और हो सकता है। सो दीज आर खरीफ आपकी क्रॉप्स, दीज आर सोइंग पीरियड, दीज आर द हार्वेस्टिंग पीरियड, अक्टूबर टू जनवरी, सेप्टेंबर टू नवंबर। माइट बी, हो सकता है कुछ और एक्सटेंशन हो सोइंग में इन टू डिफरेंट स्टेट, किसी और स्टेट लाइक इन जम्मू एंड इन हिमाचल हीट में कुछ और टाइम है लाइक रबी क्रॉप में। तो इट्स डिपेंड स्टेट टू स्टेट। दिस इज द रबी क्रॉप, जो पीछे हमने देखा था खरीफ में देखा था, ये ज्वार, व्हीट, मस्टर्ड, जैसे फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र साइड में व्हीट हार्वेस्टिंग टाइम हो सकता है फेब या मार्च, बट इन हरियाणा एंड पंजाब दे डू ऑन द वैसाखी, वैसाखी एंड देन मकर संक्रांति, उसमें अप्रैल में 13-14 अप्रैल के आसपास हार्वेस्टिंग। एंड माइट बी इन जम्मू एंड हिमाचल मई एंड जून। तो इट डिपेंड्स, वेरीज, उसी के अकॉर्डिंगली आपका रिपेमेंट पीरियड डिसाइड होगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका जो शेड्यूल है NPA वगैरह IRAC नॉर्म्स, उसी के अकॉर्डिंगली आपको देखना है रिपेमेंट पीरियड क्या है। देन इंटरेस्ट, इंटरेस्ट एप्लीकेशन इन एग्रीकल्चर एडवांस। तो इंटरेस्ट आपका जैसे हम अदर केसेस में एडवांसेस में मंथली बेसिस पे लगाते हैं, बट हियर इट्स नॉट लाइक मंथली बेसिस, इट कैन बी एनुअल और द बाय एनुअल बेसिस। एंड कंपाउंडिंग, कंपाउंडिंग इंटरेस्ट इज नॉट एप्लीकेबल अनलेस इट्स ओवर ड्यू और द NPA। एंड देन टोटल इंटरेस्ट डेबिटेड टू द स्मॉल एंड मार्जिन फार्मर्स शुड नॉट एक्सीड टू द प्रिंसिपल अमाउंट। जो जितना उन लोन लिया है टोटल शुड नॉट बी एक्सीड, जो इंटरेस्ट है उससे एक्सीड नहीं होना चाहिए। एंड देन एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, खरीफ के केसेस में, रबी के केसेस में, हॉर्टिकल्चर के केसेस में डिसबर्समेंट है। दिस इज ओनली एन एग्जाम्पल, द डेट कैन वेरीज, इवन इट्स ऑन द बैंक। जैसे एक इन ए लेमन लैंग्वेज वी कैन से दैट खरीफ अप्रैल टू सेप्टेम्बर, रबी अक्टूबर टू मार्च, इंटरेस्ट कैन बी ईयरली और हाफ ईयरली। एंड इंटरेस्ट एप्लीकेशन 31 मार्च, 30 जून और द 31 मार्च। इट कैन ऑल्सो, हो सकता है बैंक किसी और डेट को लगा रहा हो, इट्स ऑन द बैंक, बैंक बैंक हैव टू डिसाइड एज पर द SLBC पॉलिसी। एंड देन IRAC नॉर्म्स, जो हम NPA डिसाइड करना है, NPA कैसे डिसाइड करेंगे इन केस ऑफ शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप लोन और द लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप लोन। तो शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप लोन में जो हम NPA डिसाइड करेंगे, लोन ट्रीटेड एज NPA इफ इंस्टॉलमेंट ऑफ प्रिंसिपल आर इंटरेस्ट देयर ओन।
remains overdue for two crop season. Please again check kariye isko, because I need your attention on this, because I need your feedback in our next example. Need your feedback and you need your answer, jo correct answer hai. Ab please uska mere ko message kijiyega, ya you can write into the comment box, because different example I have taken for this NPA for agriculture advances. To isko fir se check kariye, short duration crop loan mein aapka NPA kab hota hai. Agar aapka principal jo installment hai, principal or interest overdues for two crop season, ye I have mentioned from the repayment due date. Two crop season se एक तो आपकी रीपेमेंट डेट होगी, जैसे आपने अभी एग्रीकल्चर एडवांस लिया, आपको उसके लिए क्रॉप सीजन के लिए, शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप के लिए, तो आपका पीरियड डिसाइड होगा कि ये आपका क्रॉप सीजन है, इस पीरियड तक आपका रीपेमेंट ड्यू डेट है. कि आपने फॉर एग्जांपल खरीफ के लिए कोई लोन लिया, तो खरीफ कब ओवर होगी उस तक आपका इंक्लूडिंग हार्वेस्टिंग एंड सेल्स, तो आपका रीपेमेंट डिसाइड हो जाएगा. एंड देन अप टू टू क्रॉप सीजन का अगर आपकी पेमेंट नहीं आई, then it's become the NPA. And in case of long duration crop, वहाँ पे two है, यहाँ पे one crop. आपका one this is remains for one crop season overdue है. तो let's see by example. एक example से लेते हैं. This I have taken into from the ICAI guidance note, but my views are different. Maybe I am wrong, but you please check it out. Again I am saying maybe I am wrong. जो अभी next example लेंगे. This one is from ICAI guidance note, but my views are different. For example, short-term crop loan hai, and this is for single monocropping pattern. Single cropping pattern hai, to us cases mein sanction date in case of kharif loan, April to September, that I told you. Rabi cases mein October to March, sugar cane mein October 19, banana case mein July. Harvesting time September, March, December, next December, and banana September. So रीपेमेंट ड्यू डेट, सी इन केस ऑफ खरीफ रीपेमेंट ड्यू डेट कब है, 31st December, एंड रबी के केस में 30th June, क्योंकि दिस इज द हार्वेस्टिंग टाइम. हार्वेस्टिंग के बाद आपकी स्टोरेज सेल्स, तो बैंक हैव टू कंसिडर. तो दीज डेट जो रीपेमेंट डेट है, दिस कैन बी स्टेट वाइज, हो सकता है डिफरेंट हो, एक स्टेट में डिफरेंट हो, दूसरी स्टेट में डिफरेंट हो. तो रीपेमेंट डेट 31st December, 30th June, इट्स ओके. Then date of irregularity, अगर payment नहीं करी उस date तक, it becomes overdue. 31st December को overdue हो गया, या 30th June को overdue हो गया. Then first crop season, जो first crop season है वो कब खत्म होगा, as per ICAI they are saying 31st December के बाद, 31st December 20 के बाद, 31st December 21 and second crop season 31st December 2022. Here my views are different, because they are taking the repayment time. इन सेकेंड क्रॉप में भी वो रीपेमेंट, फर्स्ट क्रॉप में भी रीपेमेंट टाइम ले रहे हैं, सेकेंड क्रॉप में भी रीपेमेंट टाइम ले रहे हैं. बट व्हाट्स दे सेड, टू क्रॉप सीजन, दे हैव नॉट सेड टू क्रॉप सीजन टाइम, माइट बी आई एम रॉन्ग. तो अगर आप ICAI गाइडेंस नोट के हिसाब से लेते हैं, तो आपका जो डेट ऑफ एनपीए, इट कैन बी ऑन द 31st December 2022. सो यहाँ दे हैव मेंशन विद इन 24 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ रीपेमेंट. एंड इन रबी केसेस सेम थिंग आर देयर, कि आपने अक्टूबर से दिसंबर आपका सेंक्शन टाइम है, हार्वेस्टिंग टाइम आपका मार्च 21 है, एंड देन रीपेमेंट डेट 30th June, एंड डेट ऑफ रिकवरेबिलिटी 30th June 2021, फर्स्ट क्रॉप जो आपका फर्स्ट क्रॉप ईयर का लेंगे 30th June 2022, सेकेंड 30th June 2023. हेयर दे हैव टेकन नोट क्रॉप सीजन, क्रॉप सीजन का टाइम भी इन्होंने इंक्लूड कर लिया है. तो डेट ऑफ एनपीए भी 30th June 2023. दिस इज फॉर द शॉर्ट टर्म क्रॉप. लॉन्ग टर्म क्रॉप के केसेस में क्या है, इन केस ऑफ शुगर केन, शुगर केन की सेक्शन डेट कौन सी, अक्टूबर 19, हार्वेस्टिंग टाइम नेक्स्ट दिसंबर 2020, रीपेमेंट उन्होंने 31st March 2021 दी, देन डेट ऑफ इररेगुलरिटी 31st March 2021, एंड फर्स्ट क्रॉप सेशन उनका एंड हुआ नेक्स्ट 31st March 2023. सो आपका डेट ऑफ एनपीए 31st March 2023. So, and in case of multiple double cropping pattern, ये तो हमने लिया था single cropping pattern, this is multiple or the double cropping pattern, this is also from the ICAI guidance note. So ICAI guidance note में let's take in case of kharif or rabi,
शुगर किसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, शुगर केन अंदर बनाना। खरीफ में अगर 1 अप्रैल to 30 सितंबर इज द सेंक्शन और द डिसबर्सिंग टाइम, हार्वेस्टिंग टाइम आपका September 20 एंड रीपेमेंट, यहाँ पे रीपेमेंट आपकी 31 दिसंबर एंड देन डेट ऑफ इरेगुलरिटी 31 दिसंबर, देन फर्स्ट क्रॉप सीजन वो आपको देखना है। खरीफ के बाद किसका आएगा, रबी का 30 जून, सेकेंड क्रॉप 31 दिसंबर, तो हेयर डेट ऑफ एनपीए 31 दिसंबर 2021। दिस इज फॉर द मल्टीपल एंड द डबल क्रॉपिंग सीजन। अगेन हेयर दे हैव टेकन द रीपेमेंट टाइम, क्रॉप सीजन एंड नहीं लिया, क्रॉप सीजन एंड को दे हैव टेकन द अप टू द रीपेमेंट सेकेंड में भी, बट एज पर आरबीआई डायरेक्शन यू कैन गिव ओनली टाइम फॉर द स्टार्टिंग। जब आप लोन डिस्पर्स कर रहे हो, आप लोन डिस्पर्स कर रहे हो इधर खरीफ और रबी, आप उसको लोन दे रहे हो तो आप टाइम जो दोगे, एक्स्ट्रा टाइम आप प्रोवाइड कर रहे हो, इट्स ओनली फॉर दैट क्रॉप ओनली, कि आपकी क्रॉप है आप इसमें सोइंग करोगे, उसके बाद उसकी हार्वेस्टिंग का जो टाइम होगा, हार्वेस्टिंग टाइम के बाद जब आप सेल कर दोगे तो ही तो आपको पेमेंट करनी है। ये तो एनपीए के केसेस में है, टू क्रॉप और द सिंगल क्रॉप सीजन, उसमें थोड़ी आपको टाइम देंगे, वो तो फिर एक्स्ट्रा टाइम यू आर प्रोवाइडिंग। सो सी दिस केस, इन दिस केस दिस इज नॉट फ्रॉम द आईसीए गाइडेंस नोट, ऑल दिस इज आई हैव मेंशन, जो मेरे को एज पर माई अंडरस्टैंडिंग, माइट बी आई एम रॉन्ग, अगेन आई एम सेइंग might be I am wrong, you can check yourself and please send your feedback and the answer, please आप उसको comment box में भी लिख सकते हो, मेरे number है वहाँ पे, आप उस पर भी mention कर सकते हो। तो in case अगर खरीफ के cases में and this case is for the single or the monocropping pattern, तो इस case में आपने loan provide किया for example 1st June 2020 for खरीफ, तो आपका this also varies आपकी स्टेट टू स्टेट, आप डिफरेंट स्टेट हो सकते हैं, एक स्टेट में कोई और टाइम हो, दूसरी स्टेट में क्रॉप का कोई और सीजन हो, तो दैट यू हैव टू चेक, ये ओनली एग्जांपल है। सीजन आपका स्टार्ट होगा जून 20 को और उसका जो हार्वेस्टिंग टाइम है इट कैन बी अक्टूबर टू नवंबर 20, तो हार्वेस्टिंग के बाद आपकी सेल होगी एंड देन उसका रीपेमेंट पीरियड क्या डिसाइड होगा, 31 मार्च 2021। दिस आल्सो जो रीपेमेंट पीरियड है, दिस इज आल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको बैंक से चेक करना है व्हाट्स द पॉलिसी ऑफ द बैंक, कि वो किस स्टेट में किस टाइम पे हार्वेस्टिंग हो रही है, कितना टाइम प्रोवाइड कर रहा है आपको रीपेमेंट के लिए, तो वो भी बहुत आपका इंपॉर्टेंट है। किसी केसेस में हो सकता है आपका ये जो खरीफ है वहां पे 30th अप्रैल उन्होंने मेंशन कर रखा हो, या फिर रबी में आपका 30th सितंबर हो, तो दैट यू हैव टू सी। दिस इज इन वन एग्जाम्पल जो मैंने लिया है एंड इट कैन बी चेंज। जो आपका फर्स्ट क्रॉप सीजन है, फर्स्ट क्रॉप सीजन दिस इज सिंगल, तो आपका कब स्टार्ट होगा, जून 20, हार्वेस्टिंग कब होगी, अक्टूबर नवंबर 21 एंड देन आई हैव नॉट टेकन द रीपेमेंट टाइम, जो टाइम है फर्स्ट क्रॉप सीजन में आपको फिर दोबारा मिलेगा एज आईसीआई मेंशन, नो हियर ओनली अक्टूबर नवंबर 21, आफ्टर दैट आपका सेकंड सीजन स्टार्ट हो जाएगा जून 2022 को एंड हार्वेस्टिंग टाइम आपका स्टार्ट हो जाएगा अक्टूबर नवंबर 2022 को, तो सेकंड फर्स्ट आपकी क्रॉप सीजन ओवर, सेकंड क्रॉप ओवर, नाउ यू हैव टू सी द एनपीए, उसके इमीडिएटली आफ्टर आपको एनपीए डिसाइड करना है 31st दिसंबर। तो अगर आप इसकी कैलकुलेशन करें, इट्स बेसिकली 21 मंथ इन केस ऑफ सिंगल मोनोक्रॉपिंग पैटर्न आपकी फ्रॉम द रीपेमेंट ड्यू डेट। सेम आप रबी में चेक कर सकते हो, हॉर्टिकल्चर एंड उसके ऊपर तो एप्लीकेबल नहीं है, तो दिस इज 21 मंथ इन केस ऑफ सिंगल मोनोक्रॉपिंग पैटर्न। अगेन रबी में आप चेक करें कि अगर आपकी रबी की फाइनेंसिंग है 1st अक्टूबर को और आपका सीजन स्टार्ट है अक्टूबर 20 में, हार्वेस्टिंग टाइम आपका कब होगा, मार्च 21 को, बैंक आपको रीपेमेंट टाइम कब दे रहे हैं, 30th जून, 30th जून के बाद आपको देखना है आपका फर्स्ट क्रॉप सीजन कब है, फर्स्ट क्रॉप सीजन आपका जो रबी के बाद कौन सा होगा, और दिस इज सिंगल, तो रबी के बाद रबी कब स्टार्ट होगा, अक्टूबर 21 में, और हार्वेस्टिंग टाइम मार्च 22, अगेन सेकेंड क्रॉप सीजन स्टार्ट फ्रॉम सोइंग जो स्टार्ट है अक्टूबर 22 से, हार्वेस्टिंग टाइम मार्च 23, तो आपको कब करना है एनपीए, 31st मार्च इटसेल्फ, तो दिस इज आल्सो 21st मंथ। एंड इन केस ऑफ सिंगल और मोनोक्रॉपिंग पैटर्न, ये भी अलग एग्जांपल है, मैंने एक और अलग डेट लिया है यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल 30th जून की जगह मैंने 30th सितंबर ले लिया, हो सकता है जैसे फॉर एग्जांपल इन केस ऑफ वीट,
कई स्टेट्स में आई टोल्ड यू इट कैन बी मे और जून, तो मे एंड जून है तो वो कैसे हाउ दे कैन पे ऑन द 30th जून इटसेल्फ। तो अगर जून में ही अगर उनकी हार्वेस्टिंग हो रही है तो इट कैन बी ऑन बैंक एंड रीपेमेंट शेड्यूल कैन बी ऑन 30th सितंबर। तो इस केसेस में आपको देखना है आपका फर्स्ट क्रॉप सीजन कब से है, अप्रैल में, देन सेकेंड क्रॉप सीजन हार्वेस्टिंग कब है नेक्स्ट ईयर। तो इस केस में भी ऑलमोस्ट आपको सेम ही मिलेगा 21 मंथ्स। एंड इन केस ऑफ मल्टीपल आर द डबल क्रॉपिंग पैटर्न, मल्टीपल क्रॉपिंग पैटर्न दैट यू हैव टू सी दैट एग्रीकल्चर लैंड इज ऑन द सिंगल क्रॉपिंग पैटर्न आर द मल्टीपल आर द डबल क्रॉपिंग पैटर्न, दैट्स डिसाइड बाई द SLBC। यू कैन चेक इट फ्रॉम द SLBC गाइडलाइंस। अब जब लोन प्रोवाइड करते हैं तो लोन मैनेजर एग्रीकल्चर जो ऑफिसर है दे विल आस्क सिंगल पैटर्न है, डबल पैटर्न है, किस पर्पज के लिए, सिंगल क्रॉप के लिए, डबल क्रॉप के लिए, दैट एवरीथिंग यू हैव टू सी। सो इन एग्जाम्पल दिस एग्जाम्पल इज मल्टीपल डबल क्रॉपिंग पैटर्न। तो इस एग्जाम्पल में अगर फाइनेंसिंग डेट है 1 जून 2020, सीजन स्टार्ट आपका हुआ जून 20 को, हार्वेस्टिंग टाइम इस केस में अक्टूबर नवंबर, दिस इज ऑल्सो एग्जाम्पल वेरी फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। तो इस केस में आपकी रीपेमेंट डेट क्या होगी 31 मार्च 2020। एंड आपके खरीफ के लिए, तो खरीफ के बाद अगर आपकी डबल पैटर्न है, मल्टीपल पैटर्न है, कौन सी आपकी क्रॉप होगी, हेयर इट विल बी रबी। तो रबी का पीरियड क्या है, अक्टूबर 20 सीजन स्टार्ट, हार्वेस्टिंग टाइम क्या है अप्रैल टू मे 2021। तो उसके बाद सेकेंड क्रॉप, शायद मिस हो गया वहां पे मेंशन करना, सेकेंड क्रॉप विल स्टार्ट फ्रॉम जून 2021, हार्वेस्टिंग टाइम अक्टूबर नवंबर 2021 एंड देन एंड पी डेट 31 दिसंबर 2021। जो लाइन मेंशन बीच में मिस हो गई है, इट्स सेकेंड क्रॉप सीजन आफ्टर ड्यू डेट। एंड इन केस ऑफ रबी, रबी में आप देखेंगे, रबी में फाइनेंस आपको कब किया, 1 अक्टूबर 2020 को, सीजन कब स्टार्ट हुआ है अक्टूबर 20 से, हार्वेस्टिंग टाइम कब है अप्रैल मई 2021 एंड उसकी रीपेमेंट डेट 30th सितंबर। तो सीजन रबी के बाद कब आएगा, खरीफ का, खरीफ का कब आता है जून 21 को, जून 21 को हार्वेस्टिंग टाइम क्या है अक्टूबर नवंबर 21। नाउ सेकेंड क्रॉप सीजन आफ्टर ड्यू डेट, इसमें कब स्टार्ट होगा, जो रबी का स्टार्ट होगा अक्टूबर 21, हार्वेस्टिंग टाइम कब है अप्रैल मई 2020। तो इस केस में आपका एनपी कब डिसाइड होगा, जून को, अगर पेमेंट नहीं आई तो 30th जून को। सो दिस इज द केस। माय अगेन रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू, प्लीज आप इसको चेक करिए, आप इसको चेक करिए कि विच आर द राइट वन, अर्लियर और दिस वन। सो अगेन इन केस ऑफ टर्म लोन, अगर आप कोई टर्म लोन लेते हैं फॉर एग्रीकल्चर पर्पस, तो उस केस में एनपीए की आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है। इन केस ऑफ टर्म लोन अगर आप लेते हैं तो उस केस में आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है, तो उसमें दो केसेस है, या तो टर्म लोन लिया है क्रॉप लोन के साथ लिया है, या फिर विदाउट क्रॉप लोन है, जो टर्म लोन है विदाउट क्रॉप लोन है। तो इसको लेट्स टेक वन बाई वन एग्जाम्पल कि अगर आपकी विद क्रॉप लोन है, विदाउट क्रॉप लोन में, विद क्रॉप लोन में आपने जो क्रॉप लोन लिया है खरीफ एंड शुगर केन है एंड टर्म लोन, उसकी डेट है 1 जून 2020, 1 जुलाई 2020, टर्म लोन की डेट है 1 मई 2020, और जो टर्म लोन की रीपेमेंट डेट है इट्स द 30th जून 2020। एंड एनपीए कब होगा, एनपीए खरीफ में आपके टू क्रॉप सीजन जून 20 है, तो उसमें आपकी जो रीपेमेंट डेट है आपकी वो चेक करनी पड़ेगी, आपकी रीपेमेंट डेट कौन सी है। एंड देन टू सीजन जो पीछे हमने डिस्कस किया था 31st दिसंबर 2022, तो अगर वन अकाउंट इज एनपी, ऑल अकाउंट इज ऑल द एनपी, तो इस केसेस में आपको टर्म लोन विल बी आल्सो एनपीए एंड द एनपीए डेट विल बी 31st दिसंबर 2022। एंड अगर आप विदाउट क्रॉप लोन लेते हैं, विदाउट क्रॉप लोन लेते हैं टर्म लोन, उसकी डेट क्या है 1 मई 2020 एंड रीपेमेंट ड्यू डेट, रीपेमेंट ड्यू डेट है 30th जून 2022। तो इस केसेस में आपको क्या चेक करना है, टर्म लोन के केसेस में भी अगर आपको चेक करना है फॉर विच पर्पस, दिस इज फॉर द शॉर्ट टर्म क्रॉप्स आर द लॉन्ग टर्म क्रॉप्स आर फॉर मल्टीपल क्रॉप्स, शॉर्ट टर्म के लिए भी है, लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि ट्रैक्टर या कुछ टर्म लोन में तो आप ट्रैक्टर वगैरह कुछ लेंगे या कोई मशीन नहीं लेंगे विच यूज फॉर ऑल दिस पर्पस। तो उस केस में आपको देखना है कि लॉन्ग टर्म में क्या पीरियड है एनपीए का, शॉर्ट टर्म में क्या पीरियड है एनपीए का, विच एवर इज अर्लियर 18 मंथ्स आर द 21st मंथ, सो इट कैन बी 31st दिसंबर 2023। सो दिस इज रिगार्डिंग द टर्म लोन। सो आई होप नाउ एवरीथिंग इज क्लियर। अगेन आई एम सेइंग ऑल डिपेंड्स ऑन द क्रॉप सीजन,
जो उसका क्रॉप सीजन है, रिपेमेंट शेड्यूल्स है, एंड इट डिपेंड्स फ्रॉम स्टेट टू स्टेट। एंड रिगार्डिंग द किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम जो है, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। एंड देन रीस्ट्रक्चरिंग, रीशेड्यूलिंग ऑफ द एग्रीकल्चर एडवांसेस अफेक्टेड बाय द नेचुरल कैलामिटीज, दैट वी विल डिस्कस इन अवर नेक्स्ट वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। एंड प्लीज माई रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू, प्लीज सेंड यूअर सजेशन फीडबैक ऑन माई मोबाइल नंबर, ये आपके सामने है, या आप ई मेल पर भी मैंशन कर सकते हो, बिकॉज यूर फीडबैक एंड सजेशन गिव अस मोर रिगार्डिंग द वी कैन डू समथिंग मोर। एंड ऑल्सो जो पीछे हमने डिस्कस किया था उसके ऊपर भी आप प्लीज मैंशन कर दीजिए। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू वेरी मच।